सर दर्द का खास नुस्खा है ये। सर दर्द अगर सर्दी लगने से हो, जुकाम बुखार हो तो ये काढ़ा बनाकर पिए। अगर सर दर्द बाहर घूमने से, गर्मी धूप से हो तो उसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे। इस वीडियो को बनाने का, इस काढ़े का बनाने का विधि समझ लें। इसमें आधा जायफल, 2 काली मिर्च, 1 पीपर और आधा चम्मच दालचीनी पिसी हुई, कुटी हुई, 3-4 लौंग और 7-8 पत्ते तुलसी के। अब कैसे बनाएं? काली मिर्च, जायफल, पीपल, दालचीनी और लौंग, इनको बारीक कूट पीस लें। बारीक कूट पीस के पाउडर बनाकर पतीले में डालें और उसके अंदर 1 गिलास पानी और तुलसी के 8-10 पत्ते डाल दें। अब उसको धीमी आंच पे पकने दें। जब पानी आधा रह जाए तो आंच बंद कर दें, पानी को छान लें। छान कर पानी को अगर मीठा मिलाना है तो धागे वाली मिश्री से मिला लें, मीठा कर लें। नहीं मीठा मिलाना है तो भी बहुत अच्छा है। धागे वाली मिश्री घर में नहीं है तो चीनी मिला लें और पी लें। चाय की तरह घूंट घूंट करके पी लें। इसमें दूध नहीं डालना है। दूसरी बात, ये छोटे बच्चों को, जैसे 4 साल से 18 साल तक के बच्चों को भी देना हो तो काली मिर्च को नहीं डालना। और 4 साल से नीचे, यानी 2 साल से 4 साल तक के बच्चों को देना हो तो भी काली मिर्च ना डालें। और इस काढ़े का 1 चम्मच गर्म पानी और मिला के डाइल्यूट करके दे सकते हैं। ये काढ़ा खाली पेट नहीं लेना, नाश्ता करके आधा घंटा बाद लेना है, दोपहर का खाना खाने के आधा घंटा बाद और रात का खाना खाने के आधा घंटा बाद। अगर ज़्यादा तकलीफ़ नहीं है तो सुबह शाम ही काफ़ी है। वैसे सर दर्द एकदम से हो गया है और बुखार आ गई है, जुकाम बहुत तेज़ हो गया है तो तुरंत बनाकर पी लें। उसमें सुबह शाम का कोई चक्कर नहीं है। अगर उसी टाइम पीना है तो बस तैयार करें काढ़ा और पी लें। बुखार जुकाम 2-3 दिन तक चलता है तो 2-3 दिन तक सुबह शाम पीते रहें। फिर भी अगर कोई दिक्कत रहती है तो अपने डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें। हो सकता है कोई अन्य कारण हो। वीडियो को लाइक कीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।